एक मैं आपको दिखा भी देता हूँ ओपन करके, इसकी क्वालिटी देखो आप। ये देखिए एप्पल की क्वालिटी तो ज़्यादा किसी को डिफाइन करने की भी ज़रूरत नहीं है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी आपको मिल जाती है, बिल्कुल ब्रांड न्यू है। हाँ जी, आप देख सकते हो कैसा आइटम इसमें मिलेगा काफ़ी आपको। अच्छा है, 4 बर्नर्स के साथ आपको मिल रहा है। ये देखो बिल्कुल ब्रांड न्यू आप है। देखिए स्क्रैच भी नहीं है कहीं पे, काफ़ी फ्रेश आपको क्वालिटी मिल जाएगी। इस पे अगर डिस्काउंट की बात करें तो एमआरपी से देखिए गाइज मैं आपको दिखा देती हूँ, बहुत ही प्यारा फ्रिज आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सर इसको हम खोल के भी देख सकते हैं। हाँ बिल्कुल, आपको मैं खोल के दिखा देता हूँ। ओके, देखिए कंडीशन आप इसकी देखिए, काफ़ी अच्छी कंडीशन आपको मिल जाएगी। ये देखिए बिल्कुल फ्रेश रेफ्रिजरेटर आपको मिलेगा यहाँ। किस टाइप से रहेगी, क्योंकि बस पैकेजिंग में थोड़ा बहुत वेरिएशन आता है, बाकी बस इसका सील ओपन है। प्रोडक्ट बिल्कुल ही ब्रांड न्यू मिलेगा आपको, चेक करके आप ले जा सकते हैं। ठीक है, तो ये भी आपको यहाँ पे मिल रहा है कि आप चेक करके इजीली ले जा सकते हैं, और ओरिजिनल चीज़ें आपको यहाँ पर बिल्कुल ओरिजिनल जीएसटी बिल। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको लेकर आई हूँ रोहतक में, और हम कवर कर रहे हैं ओम एंटरप्राइजेस। आपको मेरे पीछे बल्क नज़र आ ही रहा होगा, यहाँ पर आपको मिलने वाले सारे ही आइटम लाइक इलेक्ट्रॉनिक्स आपको मिल जाएगा, मोबाइल एसेसरीज मिलने वाला है, कॉस्मेटिक भी मिल जाएगा, सब कुछ आपको एक ही छत के नीचे मिलने वाला है, वो भी ब्रांडेड में, और प्राइजेस बहुत ही रीजनेबल रहेंगे। जो भी ब्रांडेड प्रोडक्ट है उस पर आपको 70, 80, 50% ऑफ मिलने ही वाला है। वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन जो भी प्रोडक्ट यहाँ पर मिलेगा सिर्फ और सिर्फ होलसेल में मिलेगा, आपको बल्क क्वांटिटी लेनी होगी। यहाँ आपको वॉशिंग मशीन, फ्रिज, एसी, टीवी, मोबाइल एसेसरीज, ग्राफिक कार्ड, कंप्यूटर्स, लैपटॉप, सब कुछ मिलने वाला है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगी। प्राइस रेंज क्या रहेगी, कैसे परचेज कर सकते हैं, वो सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो गाइज हम आ चुके हैं इनके वेयर हाउस में। आप यहाँ देख सकते हैं स्टार्टिंग में यहाँ पे आपको प्रिंटर्स नज़र आ रहे होंगे। काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं, डिटेलिंग में मैं बताने वाली हूँ क्या क्या प्राइजेस आपको यहाँ पे करना होगा और कैसे परचेज कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको सर से मिलवा देती हूँ, देन कंटिन्यू करते हैं हम। तो गाइज सबसे पहले मैं आपको सर से मिलवा देती हूँ। हेलो सर। हेलो मैडम, कैसे हो आप? बढ़िया सर, आप बताइए। मैं बहुत ठीक हूँ सर। अपनी फर्म के बारे में हमें बताइए। ये ओम एंटरप्राइजेस है रोहतक, पहले भी शायद आपने देखा होगा मैडम के चैनल पे। तो हम सिर्फ होलसेल में डील करते हैं, 50 से ज़्यादा सेगमेंट होते हैं हमारे पास, सब सेगमेंट मतलब डील करते हैं। जो भी अमेज़ोन पे बिकता है अप्रोक्सीमेटली यहाँ भी वो आपको मिल जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा आइटम्स अवेलेबल होती है यहाँ पे, तो होलसेल में डील कर सकते हो। लार्ज आइटम से लेके लार्ज इलेक्ट्रॉनिक आइटम से लेके स्मॉल इलेक्ट्रॉनिक आइटम से तक यहाँ सब कुछ मिल जाता है। ग्रोसरी हो गया, मोबाइल एक्सेसरीज हो गया, मोबाइल फ़ोन्स हो गए, आईटी का सभी स्टॉक मिल जाता है आपको। रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, एलईडी, एसी, ये सब बहुत अच्छी क्वांटिटी में यहाँ मिलते हैं आपको। किचन आइटम्स हो गए, होम कैटेगरी होगी, ऑटोमोटिव्स हो गए, बहुत ज़्यादा कैटेगरीज है। ठीक है, तो हम एक एक करके कैटेगरीज देखते जाते हैं कि किस टाइप से क्वालिटी रहेगी, प्रोडक्ट कैसे रहते हैं। तो सर सबसे पहले कौन सा आप सेक्शन दिखाने वाले हैं? सबसे पहले हमारा ये सेक्शन है मोबाइल एक्सेसरीज का, और थोड़े आईटी स्टॉक है यहाँ पे अवेलेबल। ये जो सेगमेंट है, देखो हमारे पास दो टाइप का स्टॉक होता है। एक होता है क्यूसी बोलते हैं क्वालिटी चेक करके, एक होता है विदाउट क्यूसी। तो ज़्यादातर विदाउट क्यूसी में भी डील हम करते हैं, और जिनका थोड़ा सा बजट कम होता है तो क्यूसी आइटम भी ले जाते हैं। क्यूसी मतलब क्वालिटी चेक आइटम भी वो ले जा सकते हैं। तो ये हमारा जो सेक्शन है, ये मोबाइल एक्सेसरीज और आईटी का सेक्शन है जो क्वालिटी चेक है। ठीक है, तो ये दिखाता हूँ। इसके अलावा आपको विदाउट क्वालिटी चेक भी स्टॉक में दिखाऊंगा, वो गोडाउन में अवेलेबल होता है। ठीक है, तो हम देखते हैं कुछ आइटम्स, क्या क्या आइटम यहाँ पर रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं मोबाइल एक्सेसरीज से। हाँ जी, सब ब्रांड यहाँ पे मिल जाते हैं क्वालिटी चेक के साथ। आप देख सकते हो यहाँ पे सोनी है, JBL है, इन्फिनिटी है, अपना रियलमी हो गया। सबसे मोस्ट डिमांडिंग आजकल जो चल रहा है वन प्लस अवेलेबल है। और मैं आपको कुछ आइटम दिखा सकता हूँ कि हमारे पास सील पैक भी आइटम आ जाती हैं। ठीक है, और ये भी हम ओपन बॉक्स कैटेगरी में ही कंसीडर करेंगे इसको भी। तो आप देख सकते हो कितना ज्यादा सील पैक आइटम आया हुआ है, सारा वन प्लस। ये बिल्कुल लेटेस्ट एडिशन है इसका। ये सारे ओरिजिनल ब्रांड्स, बिल्कुल ओरिजिनल है। आपको जीएसटी बिल के साथ मिलेगा। 1% भी आपको कोई फेक या कॉपी आइटम या डैमेज आइटम नहीं दिया जाएगा। तो टोटली आपको ओरिजिनल मिलेगा सब कुछ। और सर प्राइस की बात करें तो क्या रहेगा इनका प्राइस? देखो, अगर इन पे डिस्काउंट की बात करें तो इन पे डिस्काउंट होता है अमेज़न सेलिंग प्राइस से, एमआरपी से नहीं है इनका डिस्काउंट। अमेज़न सेलिंग प्राइस से अराउंड 45% डिस्काउंट आपको मिलेगा इसमें। हम इसमें थोड़ा बहुत ब्रांड मिक्स करके ही देते हैं, क्योंकि होलसेल का रूल आपको पता ही है। जो होलसेल का रूल फॉलो करते हैं हम यहाँ पे, तो सब आइटम्स में थोड़ा बहुत मिक्स करके ही देते हैं। ज्यादा कंडीशन नहीं है, थोड़ा बहुत ही है वो। क्लाइंट की अकॉर्डिंग भी हम मिक्सअप कर देते हैं, बट कुछ 7-8 ब्रांड मिक्स करके जरूर देते हैं। मतलब आपको सारे ब्रांडेड मिक्स करके एक वैरायटी बन जाएगी, जिसको अपना बिजनेस करना है वो इजीली कर सकता है। जिसका बजट थोड़ा कम है, वो ऐसा नहीं है उसको बहुत महंगे वाला प्रोडक्ट लेना है। इसी ब्रांड के अंदर वो अपना सस्ता प्रोडक्ट भी चूज कर सकता है। हम ऐसा कोई कंडीशन उसमें नहीं लगाते कि आपको बहुत ज्यादा मतलब सभी प्रोडक्ट मिक्स करने हैं उसमें।
ब्रांड मिक्स करने हैं, प्रोडक्ट आप अपना चूज कर सकते हो उसमें। ओके, मैं प्रोडक्ट्स आपको दिखा देती हूँ, काफ़ी अच्छे आपको प्रोडक्ट्स और सारे ही आपको यहाँ ब्रांडेड मिल रहे हैं। तो सर इस पे आप डिस्काउंट किस वजह से देते हैं, मतलब या क्या रिफर्बिश्ड होते हैं, सेकंड हैंड होते हैं, किस टाइप से रहते हैं? बिल्कुल, इनमें मैं दिखा देता हूँ। जैसे आप इस आइटम को देखो, इसका बॉक्स बिल्कुल ओके है वन प्लस का, बस इसके बॉक्स पे सील नहीं है। ओके, इसकी सील ओपन है, प्रोडक्ट बिल्कुल नया रहेगा। और ये तो आप देख सकते हो, ये सील पैक जैसे सील पैक है, तो ये भी आपको उसी डिस्काउंट में मिलेगा जिस डिस्काउंट में आपको ये मिलेगा। ठीक है, ठीक है। तो मोस्टली हमारा जो काम है वो ओपन बॉक्स इन्वेंट्री में कंसीडर होता है। ये ओपन बॉक्स इन्वेंट्री होती है, बस इसका बॉक्स या तो ओपन होगा या फिर थोड़ा सा माइनर इसमें डैमेज होगा। प्रोडक्ट बिल्कुल नया होगा, प्रोडक्ट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। ओके, तो आप इसे निश्चिंत होकर यहाँ से कोई भी क्लाइंट ले सकता है। ठीक है, मतलब बस पैकेजिंग में थोड़ा बहुत आपको हाँ, बस पैकेजिंग की वजह से ये अपना प्राइस पे डिस्काउंटेड प्राइस ज़्यादा डिस्काउंट में मिलता है। ये देखिए, यहाँ पे मैं आपको कुछ दिखा देती हूँ। स्पीकर्स आपको मिल जाएंगे, यहाँ पर बहुत सारी वेराइटीज आपको मिलने वाली है, एक एक करके ही दिखा पाऊंगी मैं। ये देखिए, एप्पल का सेगमेंट भी आप देख सकते हैं। अगर बात करें स्पीकर की, स्पीकर पे डिस्काउंट में बता देता हूँ, 45% डिस्काउंट मिलता है अमेज़न सेलिंग प्राइस से। सभी टाइप के यहाँ पे आपको स्पीकर मिल जाते हैं। इसके बाद इजीली मतलब अमेज़न पे चेक करके देख सकते हैं क्या डिस्काउंट है। और करंट ASP का जो रेट होगा, आप जिस दिन यहाँ पे अवेलेबल होंगे, जिस दिन परचेज कर रहे होंगे, उस दिन जो अमेज़न सेलिंग प्राइस पे उसका प्राइस होगा, उससे डिस्काउंट मेंशन होगा। ठीक है, ठीक है। तो ये भी काफी सही बात है, आपको बिल्कुल करंट में बताया जा रहा है। जो प्राइस होगा उस पर डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। ये देखिए, इस टाइप से आपको कंप्यूटर पार्ट्स मिल जाएंगे यहाँ पर। ग्राफिक कार्ड और मदरबोर्ड भी यहाँ पे मिल जाएंगे। ग्राफिक कार्ड की सबसे ज्यादा इस टाइम डिमांड आ रही है, बहुत ज्यादा। पहले से कम आ रहे हैं बट आ रहे हैं। ठीक है, मतलब रहेंगे अवेलेबल। हाँ जी, तो प्लीज माइनिंग वाले इधर कांटेक्ट ना करें, हम सिर्फ होलसेल में डील करते हैं। ठीक है, ठीक है। तो जो इसका काम करता है या IT से रिलेटेड जिसका कोई काम है, वर्क है, जिसकी शॉप है, शोरूम है, कुछ भी, तो वो यहाँ पे आके परचेज कर सकता है इसको। सर मिनिमम ऑर्डर भी ऐसा कुछ रहेगा, कितना लेना? देखिए, मिनिमम ऑर्डर का तो वैसे तो हम बल्क में ही डील करते हैं, बट अगर किसी का थोड़ा सा मतलब बजट कम है और वो अपना काम स्टार्ट करना चाहता है, तो हम उसका जरूर हेल्प करेंगे। थोड़ा उसको कम बजट में हम दे देंगे स्टॉक, बट वही रूल फॉलो उसको करना पड़ेगा। एक तो वो रिटेल कस्टमर ना हो, अपने पर्सनल यूज के लिए चीजें ना ले रहा हो, प्लस उसको जिस सेगमेंट में डील करनी है वो सब हम मिक्सअप करके ही देंगे उसको। ओके, लाइक उसे अगर मोबाइल एक्सेसरीज लेना है तो हर टाइप का प्रोडक्ट उसमें लेना होगा। हाँ जी सर। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं सर, इसके बारे में भी हमें बता दीजिए क्या क्या प्रोडक्ट्स रहेंगे। ये अपना iPad है। हाँ जी, एक खोलकर हम देख सकते हैं। बिल्कुल एप्पल का प्रोडक्ट है, मैं आपको दिखा देता हूँ। बहुत अच्छी क्वांटिटी में है। इसके अलावा और भी बहुत ज़्यादा टैब थे हमारे पास, वो हमारे कल ही से सोल्ड आउट हुए हैं। ओके, तो इसके लिए मैं एक बार कटर मैं आपको ओपन करके भी दिखा देती हूँ कि उसकी क्वालिटी किस टाइप से रहेगी, क्योंकि बस पैकेजिंग में थोड़ा बहुत वेरिएशन आता है, बाकी बस इसका सील ओपन है। प्रोडक्ट बिल्कुल ही ब्रांड न्यू मिलेगा आपको। चेक करके आप ले जा सकते हैं। ठीक है, तो ये भी आपको यहाँ पे मिल रहा है कि आप चेक करके इजीली ले जा सकते हैं, और ओरिजिनल चीजें आपको यहाँ पर बिल्कुल ओरिजिनल GST बिल मिलेगा आपको। क्वालिटी का यहाँ पे कोई इशू नहीं है, आप बिल्कुल चेक करके इसको ले जा सकते हैं, कहीं भी जाके चेक भी करवा सकते हैं। ओके, ठीक है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल ब्रांड न्यू है। ओके, ब्रांड न्यू प्रोडक्ट्स आपको यहाँ पर मिल रहा है, वो भी डिस्काउंटेड प्राइस में। इजीली आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत ही मिनिमम प्राइस। इस पे अगर डिस्काउंट की बात करें तो अमेज़न सेलिंग प्राइस है 30% डिस्काउंट है। ठीक है, 30% फ्लैट 30% ऑन एप्पल प्रोडक्ट। आप देख सकते हो एप्पल टैब यहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है। इसके अलावा नीचे लैपटॉप भी आपको दिखेंगे, कुछ अवेलेबल है। 2 दिन पहले ही काफी अच्छा मतलब स्टॉक हमने सेल करा है लैपटॉप का। ओके, कैमरे का स्टॉक मिल जाएगा आपको, हर टाइप का कैमरा यहाँ पे मिलता है। ठीक है, DSLR वगैरह सब कैमरे अवेलेबल। पे सर कितना ऑफ मिलेगा? कैमरे पे अराउंड होता है 30 to 45% डिस्काउंट। ठीक है, ठीक है। वो तो सारी जो इन्फॉर्मेशन आप व्हाट्सएप पर दे देते हैं? हाँ बिल्कुल, उसको जो भी मतलब अपना होलसेलर होगा या जो भी इसका शोरूम या शॉप जिसकी भी होगी, उसको पूरी डिटेल्स मिलेगी। रिटेल कस्टमर प्लीज़ अभी के लिए दूर रहे, उनके लिए ऑप्शन स्टार्ट होने वाला है, बट अभी कोई इसकी अपडेट नहीं है, तो प्लीज़ अभी अननेसेसरी रिटेल के लिए परेशान ना करें। हाँ जी। इसके अलावा मैं आपको दिखा देता हूँ टैब के और भी स्टॉक है हमारे पास। ये भी टोटली सील पैक है। ठीक है, लेनोवो में आपको मिल जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल टोटली सील पैक मिलेगा आपको। आप देख सारे सील पैक आइटम है ये वाले तो। और इसके अलावा मैं आपको दिखाता हूँ और कुछ एप्पल्स के प्रोडक्ट। ये देखिए, नाम से बिकने वाली चीजें हैं सारी। हाँ जी, आप इधर देख सकते हो, आपको एयरपोर्ट प्रो सब कुछ मिलेगा। एक मैं आपको दिखा भी देता हूँ ओपन करके, इसकी क्वालिटी देखो आप। ये देखिए, एप्पल की क्वालिटी तो ज़्यादा किसी को डिफाइन करने की भी ज़रूरत नहीं है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी आपको मिल जाती है। बिल्कुल ब्रांड न्यू है। हाँ जी, आप देख सकते हो।
और इसमें क्या होता है ना, इस प्रोडक्ट में कॉपी का इशू बहुत ज़्यादा आता है, बट हमारे यहाँ पे बिल्कुल ओरिजिनल मिलेगा। इसमें जो भी हमारा हम चेक करते हैं, क्वालिटी चेक, और जो भी कॉपी आइटम निकलता है ना, हम उसको स्क्रैप में डाल देते हैं। ओके, यहाँ पे इसमें अलमीरा में इसलिए है ये क्योंकि ये सब ओरिजिनल है। ठीक है। बाकी इसके अलावा जो भी इसमें कॉपी आइटम निकलता है उसको स्क्रैप में डाल दिया जाता है। ओके, तो मतलब टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, बिल्कुल आपको नहीं है। बिल्कुल ओरिजिनल मिलने वाला है। हाँ, आप चेक करवा सकते हैं, अपना चेक करवा के आप सेटिस्फाई होकर इसको ले जा सकते हैं। ओके, नेक्स्ट सेगमेंट में हम चलते हैं। नेक्स्ट क्या रहेगा? ठीक है, अब चलते हैं थोड़ा सा गोडाउन की तरफ। गोडाउन में भी बहुत ज़्यादा सेगमेंट अवेलेबल है। नेक्स्ट सेगमेंट में आपको दिखा देती हूँ। नेक्स्ट क्या रहेगा सर? नेक्स्ट मैम अपना रहेगा क्रोकरी आइटम्स। ओके, ये इधर सिर्फ सैंपल है, आप देख सकते हो बिल्कुल सील पैक है। इसका बहुत ज़्यादा स्टॉक अवेलेबल है। ये एक एज ए सैंपल यहाँ पे बस थोड़ा सा मैस्ड अप हो गया है चीज़ें अभी। ठीक है, ठीक है, तो इसका बहुत ज़्यादा अपने पास स्टॉक अवेलेबल है। ये अराउंड आपको मिलेगा 40 से 60% तक। डिफरेंट प्रोडक्ट पे डिफरेंट डिस्काउंट है। ठीक है। और ये बिल्कुल ब्रांड न्यू है, सील पैक। आप देख सकते हैं पूरा ये सील पैक है। हाँ, बिल्कुल ओपन बॉक्स में नहीं है, ये बिल्कुल ब्रांड न्यू है। ओके, क्वालिटी भी इसमें अच्छी आपको मिल जाएगी। लगभग सभी ब्रांड यहाँ पे मिलेंगे आपको। Okay. आप देख सकते हो सब अवेलेबल हैं। प्रोडक्ट्स में आपको दिखा देते हो, कुछ ही दिखा पाऊंगी क्योंकि प्रोडक्ट्स तो बहुत सारे हैं। बहुत ज़्यादा है प्रोडक्ट, तो सारे दिखाना तो मेरे ख्याल पॉसिबल है नहीं। हाँ जी। तो इधर कॉल करके अगर विजिट करेंगे तो फिर सब आपको दिखा पाएंगे। ओके, बाकी सारे आपको ब्रांडेड और अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स यहाँ पर मिल रहे हैं। अच्छी ये देखिए, बहुत अच्छी उसमें बहुत ही प्यारा। ये देखिए, काफ़ी अच्छा है। इन सब पे आपको 40% मतलब अराउंड 40%। हाँ, 40 to 60% है। वो डिफरेंट प्रोडक्ट पे थोड़ा सा अलग अलग है। इसके अलावा मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा। ये देखो टेलीस्कोप है ये हाँ अपना, ये भी अपने पास आइटम आ जाती हैं। ओके, तो इस टाइप के आइटम्स भी आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, मतलब रेयर आइटम्स भी आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट अब हम गोडाउन में चलते हैं। यहाँ देख सकते हैं काफ़ी सारा बल्क और काफ़ी सारे आइटम्स हैं। तो यहाँ पे लगभग सब आपको आइटम्स मिल जाएंगे। ओके, तो पहले चलते हैं यहाँ पे होम थिएटर्स के सेक्शन में। हाँ जी। होम थिएटर्स आपको मिल जाएंगे बहुत अच्छी क्वांटिटी में। ओके। ये इधर क्यूसी स्टॉक है। और इन पे अगर डिस्काउंट की बात करें तो इन पे अराउंड होता है 40 to 45% डिस्काउंट ऑन एएसपी। ठीक है। ठीक है, सिर्फ डिस्काउंट इसलिए अच्छा है ज़्यादा क्योंकि इनका बॉक्स आप देख सकते हो, हाँ बॉक्स जी, की बॉक्स काफ़ी कंडीशन है। डैमेज हो गया है। पर इसमें जो प्रोडक्ट है वो बिल्कुल आपको चेक करके मिलेगा आपकी प्रेजेंस में। ठीक है, नेक्स्ट मैं आपको दिखा देती हूँ। बहुत सारे आइटम्स है यहाँ पे भी। होम थिएटर्स में ऑप्शन काफ़ी सारे मिल जाएंगे। और यहाँ पे सबसे प्लस पॉइंट है सरने का, क्वालिटी आप चेक भी कर सकते हैं। बाकी ये क्वालिटी चेक ही है सारे प्रोडक्ट्स। हमने कर रखा है, बट आपको अगर डाउट है तो दोबारा क्वालिटी चेक आपकी प्रेजेंस में आप चेक करके ले जा सकते हो। Okay. और ये अभी क्यूसी स्टॉक है इसलिए थोड़ा कम स्टॉक है। हाँ जी, विदाउट क्यूसी स्टॉक बहुत ज़्यादा, जितने होम थिएटर चाहिए आपको उतना मिल जाएगा। बहुत ज़्यादा स्टॉक अवेलेबल है अपने पास। यहाँ ब्रांड्स कौन कौन से रहेंगे? ब्रांड इसमें जो फेमस ब्रांड है सब वो आपको मिल जाएंगे इजीली। जैसे F&D हो गया, अपना JBL हो गया, सोनी हो गया, सैमसंग और अपना बोट, ये सभी ब्रांड मतलब इजीली मिल जाएंगे जो मार्केट में बहुत अच्छा बिजनेस करते हैं। ओके, ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं किचन आइटम्स में। ओके, किचन मैं आपको दिखा देती हूँ। किचन आइटम्स में भी काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स आपको मिल जाएंगे। ये देखिए, स्टार्टिंग में ही आपको ग्राइंडर मिल जाता है। ग्राइंडर्स आपको मिलेंगे। इनमें सर कितना ऑफ रहेगा? अगर बात करें किचन आइटम्स में, आप देख सकते हो जैसे इसमें सभी किचन आइटम्स अवेलेबल हैं। थोड़े वेसल्स, बर्तन वगैरह भी अवेलेबल नहीं रहते हैं यहाँ पे। और जैसे प्रेशर कुकर वगैरह भी मिल जाएंगे। आपके अदर साइड अगर देखोगे तो आपको इंडक्शन मिल जाएंगे काफ़ी अच्छी हाँ जी, क्वांटिटी आजकल में। बहुत ज़्यादा डिमांड में है। फिलिप्स का तो नाम से ही सेल होता है। हाँ जी, Okay. और अपना प्रेशर ये मिक्सर है ऊपर। हाँ जी, तो ये सब आपको किचन आइटम्स कैटेगरी मिलेगी आपको MRP से 65% डिस्काउंट पे। MRP से 65% डिस्काउंट पे, क्वालिटी चेक करके। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा डिस्काउंट आपको मिल रहा है। हाँ जी, और जो अगर बात करें विदाउट क्यूसी स्टॉक की, जो कि अमेजोन का कार्टून बॉक्स होता है जैसे वो रखा है एक, उसमें अमेजोन की सील होती है। अगर उस पर डिस्काउंट की बात करें तो उस पर डिस्काउंट चला जाता है 70 to 80% तक। ठीक है, ज़्यादातर लोग वो परचेज करते हैं, इसीलिए इधर थोड़ा कम स्टॉक लग पाता है। ये हमने उन कस्टमर्स के लिए रखा हुआ है जो मतलब क्वालिटी चेक में ज़्यादा बिलीव करते हैं और जिनका थोड़ा सा बजट कम होता है, ठीक है। तो वो भी यहाँ पे ले सकते हैं। ओके, मतलब आपको अगर विदाउट क्वालिटी चेक है तो ज़्यादा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। हाँ जी, विदाउट क्वालिटी चेक पे ओब्वियसली सभी कैटेगरीज में बहुत ज़्यादा डिस्काउंट होता है। वो डिस्काउंट कार्ड मैं आपको सेंड कर दूंगा, आप एक बार उसमें सब चेक कर सकते हो। हाँ जी, नेक्स्ट अब हम चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में। नेक्स्ट क्या रहेगा सर? नेक्स्ट मैं दिखाता हूँ आपको LED। हाँ जी। LED का बहुत अच्छा स्टॉक है। ओके। और वहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखें, यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारा बल्क है। ये देखिए, ये सारे LED टीवीज़ आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं और सारी ब्रांड है। हाँ जी, हर टाइप की LED आपको मिल जाएगी जो मार्केट में बहुत अच्छा बिजनेस करती है। ऐसा कुछ नहीं मिलेगा यहाँ पे जो मतलब कि आपने ब्रांड का नाम ना सुना हो। ओके। तो सभी टाइप के ब्रांड यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। आप खुद ही देख सकते हो, जैसे फिलिप्स हो गया, OnePlus हो गया, और साइजेस भी अवेलेबल है सारे। सोनी, सैमसंग, LG, सब साइज यहाँ पे आपको मिक्स करके आपको बहुत अच्छी क्वांटिटी में मिलेंगे। ओके। और ये LED सिर्फ इसका ये ओपन है। हाँ जी,
बाकी open है, हाँ जी बिल्कुल आपकी प्रेजेंस में इसको चेक करवा के देंगे, ठीक है। जो इसके अंदर 1% भी कोई इशू नहीं मिलेगा आपको, फुल ऑफ एक्सेसरीज मिलेगी, टोटली चेक मिलेगा सारा मटेरियल आपकी प्रेजेंस में। बस इसका बॉक्स ओपन है, बस यही डिस्काउंट का कारण है इसमें। ठीक है। सर इनमें कितना ऑफ रहेगा डिस्काउंट? एलईडी में बात कर रहे हैं तो एलईडी में अभी जो डिस्काउंट चल रहा है वो एएसपी से 25% डिस्काउंट चल रहा है अमेजोन सेलिंग प्राइस से। क्वालिटी चेक करके आपको मिलेगा। इसके अलावा चिमनी मैं दिखा देता हूँ आपको, चिमनी का स्टॉक अवेलेबल है। हाँ जी, किचन में बहुत ज़्यादा डिमांड में आजकल, ये देखिए हाँ जी चिमनी बहुत ज़्यादा मतलब आजकल इसकी डिमांड आ रही है चिमनी में, तो सभी ब्रांड आपको मिल जाएंगे। आप थोड़ा पीछे तक इसको दिखा सकते हो। तो इस पे अगर बात करें डिस्काउंट की, इस पे डिस्काउंट मिलेगा आपको अमेजोन सेलिंग प्राइस से 40% डिस्काउंट क्वालिटी चेक करके। ओके 40% का डिस्काउंट, मतलब डिस्काउंट काफ़ी अच्छा, क्योंकि ब्रांडेड प्रोडक्ट्स पे इतना डिस्काउंट नहीं मिलता है जितना आपको यहाँ से मिल रहा है। और प्लस में सर बार बार बोल रहे हैं कि क्वालिटी चेक करा के आपको दे रहे हैं, इसका मतलब प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा आपको मिलने वाला है। नेक्स्ट सेक्शन में हम चलते हैं। नेक्स्ट सेक्शन में आपको थोड़ा क्रॉकरी में दिखा देता हूँ। हाँ जी, अभी हमने वहाँ सिर्फ एक डिस्प्ले ही देखा था, यहाँ पे आपको पूरा बल्क दिखाई देगा क्रॉकरी। ये सारा मतलब क्रॉकरी का स्टॉक है पीछे तक, आप देख सकते हो। इसमें सारे सेगमेंट आपको दिख जाएंगे। हाँ जी, यहाँ पे, यहाँ से शुरू करते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो बॉटल, हाँ जी बिल्कुल ब्रांड न्यू बॉटल। आप देखिए रैंडमली ओपन किया है बॉक्स में, बिल्कुल फ्रेश प्रोडक्ट आपको यहाँ पर नजर आ रहा है। आप कॉल कीजिए, आप अगर इसकी लिस्ट आपको चाहिए तो आपको लिस्ट भी मिल जाएगी, उसमें मेंशन है कि इस प्रोडक्ट पे कितना डिस्काउंट है, क्या क्या भी अवेलेबिलिटी है। ये देख सकते हो आप, बिल्कुल सील पैक है। हाँ जी, ठीक है। उसके बाद ये देखते हो, काफी अदर ऑप्शन भी आपको क्रॉकरी में, ये बहुत अच्छा आर्टिकल है। हाँ जी, ठीक है। डिनर सेट आपको मिलने वाले हैं यहाँ पर। ये देखिए 51 पीसेस का सेट आजकल बहुत ज़्यादा गिफ्टिंग पर्पस के लिए यूज़ होते हैं, इस टाइप से भी मिल जाएंगे। अभी जैसे जैसे दिवाली पास आ रही है तो इसकी डिमांड भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा स्टॉक सेल हो चुका है और भी अभी स्टॉक आ रहा है इसका। तो काफ़ी लोग परचेज कर रहे हैं। लगभग क्रॉकरी से रिलेटेड सभी आइटम इधर मिल जाएंगे। थोड़ा सा आपको ये भी दिखा देता हूँ। जार वगैरह भी आपको मिल जाएंगे। हाँ जी, बहुत ही प्यारी कंडीशन, आप इसकी देखिए A1 कंडीशन आपको मिलने वाली है। फ्रेश है, सील पैक आइटम में मिलेगा आपको। सर अगर किसी को आपके साथ जुड़कर बिजनेस करना है तो प्रोसेस क्या रहेगा, कैसे परचेज करें? उसका मोस्ट वेलकम है और वो पहले कॉल करे, अपने बारे में बताए किस प्रोडक्ट में वो डील करना चाहता है, क्योंकि हम सिर्फ होलसेल में डील करते हैं। तो डेफिनेटली उसकी पूरी हेल्प की जाएगी, उसको पूरा गाइड किया जाएगा और वो इधर आके परचेज कर सकता है। ठीक है। फर्स्ट टाइम हम सबको रिक्वेस्ट करते हैं प्लीज़ एक बार विजिट करो इधर, ताकि वो हमको अच्छी तरह जान सके और हम भी उसको थोड़ा सा अच्छी तरह मतलब जान सके। इसीलिए फिर इधर विजिट करके आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। सर पेमेंट मोड क्या रहेगा, मतलब सारा एडवांस रहता है? ऑनलाइन, यस। एडवांस भी नहीं बोल सकते उसका, ऑन द टाइम आप अपना परचेज कीजिए, ऑन द टाइम आप पेमेंट कर दीजिए। मतलब एक हाथ से आप प्रोडक्ट लेंगे और दूसरे हाथ से पेमेंट करेंगे, इस टाइप से रहेगा। बाकी जब इतना बल्क आपको लेना है, इतना ब्रांड लेना है, तो आपको विजिट करना ही बेस्ट रहेगा। बाकी अगर सर कोई विजिट नहीं कर सकता तो ट्रांसपोर्ट? हाँ डेफिनेटली हम करवा देते हैं उसका भी विजिट। ओके, वो स्टॉक उसको मतलब हम पहुँचा देते हैं उसे डेस्टिनेशन पे। ठीक है। सर कोई ट्रांसपोर्टेशन में डैमेज वगैरह तो नहीं निकलता इन प्रोडक्ट्स में? नहीं, देखो आज तक तो कोई कंप्लेंट आई नहीं है। ओके, ठीक है। तो जो क्वालिटी चेक होगा उसमें तो हम बिल्कुल क्वालिटी चेक करके क्लाइंट की प्रेजेंस में जब उसको स्टॉक देते हैं। विदाउट क्वालिटी चेक में हो सकता है कुछ वो हो तो उसका कोई मतलब वो नहीं होता है। ओके, वो तो आपको बता के दिया जा रहा है कि वो विदाउट क्वालिटी चेक है। नेक्स्ट अब हम चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में। नेक्स्ट क्या रहेगा सर? नेक्स्ट मैं आपको दिखाता हूँ, अभी काफ़ी आर्टिकल्स अभी अवेलेबल है। ये भी क्रॉकरी का स्टॉक है। हाँ जी, क्रॉकरी का काफ़ी स्टॉक आया हुआ है, आप ले सकते हैं यहाँ से। सर जो भी अपडेट होता रहता है उसकी नॉलेज भी आप देते हैं? हाँ डेफिनेटली, आप मुझे अपना, मैं आपको ब्रॉडकास्ट में ऐड कर सकता हूँ। कोई भी अगर मुझे ब्रॉडकास्ट में ऐड होना चाहे तो डेफिनेटली वो मुझे व्हाट्सएप कर सकता है और उसको प्रॉपर अपडेट मिलेगी सभी स्टॉक की। इसके अलावा मैं आपको दिखाना चाहता हूँ एक अपना ये बर्नर आया हुआ है, सील बैक है आइटम। ये देखिए सूर्या फ्लेम ब्रांड है, ये भी आपको ये एक ओपन करवाया है आपके लिए सिर्फ दिखाने के लिए। आइटम देखो आप कैसा आइटम इसमें मिलेगा काफी अच्छा है, 4 बर्नर्स के साथ आपको मिल रहा है। ये देखो बिल्कुल ब्रांड न्यू है। देखिए स्क्रैच भी नहीं है कहीं पे, काफी फ्रेश आपको क्वालिटी मिल जाएगी। इस पे अगर डिस्काउंट की बात करें तो एमआरपी से 70% फ्लैट डिस्काउंट मिलेगा आपको। 70%। और ये बिल्कुल सील पैक है, आप देख सकते हो सारा स्टॉक यहाँ पे अवेलेबल है। ये देखिए स्टॉक आप सर वो हमें बताएंगे क्या प्रोसेस चल रहा है वहाँ पर? वहाँ पे एक गाड़ी लोड हो रही है, किसी क्लाइंट ने उसको परचेज करा है। ठीक है, बल्क में ही यहाँ से जाता है। एसी वगैरह भी मिलने वाले हैं यहाँ पे? हाँ, एसी, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, एलईडी का यहाँ भी स्टॉक आप देख सकते हो। हाँ जी, बहुत अच्छी क्वांटिटी में अवेलेबल है। ओके।
स्टॉक की कोई कमी नहीं, आपको जितना चाहिए आप उतना यहाँ से परचेज कर सकते हैं। अब आपको बात करें तो ये मैं दिखा देता हूँ आपको। थोड़ा सा ओपन करना तो इसको पॉसिबल है नहीं है, अभी काफ़ी टाइम लग जाएगा। ये ट्रेडमिल्स है, ओके, ठीक है। यहाँ पे अच्छे से अच्छी ट्रेडमिल भी आपको मिल जाती है। और इन पे अगर डिस्काउंट की बात करें तो MRP से फ्लैट 80% डिस्काउंट। 80% डिस्काउंट, मतलब काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट हो गया। अगर कोई 1 लाख, हाँ 1 लाख MRP की कोई अपना ट्रेडमिल है तो वो फ्लैट आपको 20,000 में बच जाएगी। ओके, मतलब इतना डिस्काउंट कोई नहीं दे सकता, मतलब दिवाली ऑफर से भी ज़्यादा ही ऑफर आप यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं लोगों को। सर ये डिस्काउंट आप देने वाले हैं या सिर्फ वीडियो के लिए? सिर्फ ये मतलब देने वाला हूँ और रिटर्न में मिलेगा आपको, ऐसा कुछ नहीं है। आप देख ही सकते हो परचेजिंग चलती रहती है, गाड़ी हटते ही दूसरी गाड़ी लग जाएगी, तो हमारे यहाँ पे परचेजिंग चलती रहती है। नेक्स्ट सेगमेंट क्या रहेगा सर? नेक्स्ट मैम रहेगा अपना, मैं आपको बॉक्सेज ही दिखा पाऊंगा इसमें तो, क्योंकि वहाँ जाना वो थोड़ा सा मतलब पॉसिबल नहीं है। वो है ऑटोमोटिव की कैटेगरी, अपना जो बाइक में और कार एक्सेसरीज से रिलेटेड प्रोडक्ट यूज होते हैं, हेलमेट वगैरह भी इसमें अवेलेबल होते हैं, तो वो सब यहाँ पे अवेलेबल है। ये भी बहुत अच्छे आपको डिस्काउंट में मिल जाएगा, अराउंड 70% तक डिस्काउंट इस पर हो जाता है। 70%, ओके, काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है। ये भी प्रोडक्ट आपको मिलने वाले हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं। अब ये देख सकते हो किसी पार्टी का स्टॉक निकला हुआ है। पार्टीज आती है अपने हिसाब से स्टॉक निकाल के चली जाती हैं। अब इसमें सभी आइटम उन्होंने देखो मिक्स कर रखा है। बर्नर भी मिलेंगे आपको, क्रॉकरी आइटम्स भी मिलेंगे आपको, ओवन भी मिलेंगे। तो ये एक प्रॉपर एक पार्टी का स्टॉक अवेलेबल है, तो वो ऐसे निकाल के रख जाते हैं, तो फिर जब वो बोलते हैं हम उनको डिलीवर करवा देते हैं। ओके, तो अपने हाथ से भी आप यहाँ पे इजीली सिलेक्ट करके निकाल सकते हैं। बिल्कुल, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं। नेक्स्ट और कुछ मैं आपको ना फैन दिखा देता हूँ। ठीक है, मतलब हर आइटम यहाँ मिलने वाला है, हर आइटम मिल जाता है यहाँ पे, वैरायटी की कमी नहीं है, रेंज बहुत लंबी है। बिल्कुल, ये एक तरह की सीलिंग फैन है। ठीक है, ठीक है। ये भी आपको बहुत अच्छे अराउंड 70% डिस्काउंट पे मिल जाएगा। सर MRP पे या अमेज़न वाले? ये MRP पे है, क्योंकि कुछ आइटम्स ऐसे होती है जिनका ना अमेज़न सेलिंग प्राइस कैलकुलेट करना या सर्च करने में बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है, तो उन पे डिस्काउंट इतना अच्छा डाल देते हैं कि MRP से उसको मतलब अच्छा डिस्काउंट मिल जाता है। रेफ्रिजरेटर दिखाता हूँ, और मैं आपको दिखा दूँ कुछ इस टाइप के भी रेफ्रिजरेटर जो अपना शॉपकीपर्स यूज करते हैं, ये भी यहाँ पे बहुत अच्छी क्वांटिटी में अवेलेबल है। ओके, सर इन पे डिस्काउंट कितना रहेगा? इन पे वही डिस्काउंट MRP से 30, ASP से 30 या 40% डिस्काउंट है। ठीक है, अमेज़न से आपको मिल जाएगा यहाँ पे डिस्काउंट। इसमें भी काफ़ी सारी वैरायटीज़ आपको मिलने वाली हैं, साइजेस मिल जाएंगे। नेक्स्ट हम देख लेते हैं। नेक्स्ट मैं आपको दिखाता हूँ किचन आइटम्स के क्लोज बॉक्स, जो उधर अवेलेबल हैं पीछे आप देख सकते हो। अमेज़न फ्लिपकार्ट दोनों का स्टॉक आता है, दोनों का डायरेक्ट वेंडर है ओम एंटरप्राइजेज, तो फिर दोनों से स्टॉक आता है। नेक्स्ट देखिए गाइज, मैं आपको दिखा देती हूँ, बहुत ही प्यारा फ्रिज आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सर इसको हम खोल के भी देख सकते हैं? हाँ बिल्कुल, आपको मैं खोल के दिखा देता हूँ। ओके, देखिए कंडीशन आप इसकी देखिए, काफ़ी अच्छी कंडीशन आपको मिल जाएगी। ये देखिए बिल्कुल फ्रेश रेफ्रिजरेटर आपको मिलेगा यहाँ पे। और सर अगर डिस्काउंट की बात करें तो फ्रिज पे कितना डिस्काउंट रहेगा? इस पे अगर डिस्काउंट की बात करें तो ये अमेज़न सेलिंग प्राइस से पड़ेगा आपको 30% डिस्काउंट पे, 30%। और ये क्वालिटी चेक करके मिलेगा आपको। ठीक है, ऐसे ही बिल्कुल एग्जैक्ट आपके आगे मतलब चेक करवा के क्लाइंट को जब दे देंगे। ठीक है, तो मतलब आपको क्वालिटी चेक करके इतना प्यारे प्यारे प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं यहाँ पर, वो भी डिस्काउंटेड प्राइस में। नेक्स्ट अब हम थोड़े बड़े आइटम्स की तरफ चलते हैं। अभी उससे पहले एक बार माइक्रोवेव ओवन्स की कैटेगरी में आपको दिखा देता हूँ। ओके, नेक्स्ट हम देख लेते हैं, जैसे सर ने कहा अभी ओवन्स की भी आपको काफ़ी सारी यहाँ पे वैरायटी दिख जाएंगी, देख लेते हैं। यहाँ पे भी ब्रांड है, ये देखिए सैमसंग है, LG है, हर टाइप के आपको मिलेंगे। IF भी मिल जाएगा आपको। हाँ जी, और आपको यहाँ पे सब वही ब्रांड मिलेंगे जो जिनको मतलब ऑलरेडी मतलब लोग जानते हैं बहुत अच्छी तरह, जो जल्दी मतलब सेल हो जाते हैं, कोई रुकने वाला आइटम नहीं है। आप इधर भी देख सकते हो, इधर आपको IF भी मिल जाएगा। हाँ जी, और सैमसंग मिलेगा आपको, LG मिल जाएगा, ठीक है, पैनासोनिक मिल जाएगा। और आप देख सकते हो लगभग यही ब्रांड है अवेलेबल सब। ठीक है, सर इन पे ये किस टाइप से क्वालिटी चेक करा के दिए जाते हैं? ये क्वालिटी चेक करके आपको मिलेंगे। MRP से 50% तक इन पे डिस्काउंट होता है। ठीक है, 50% डिस्काउंट, काफ़ी अच्छा डिस्काउंट है ये भी। आप चेक करके अपना प्रोडक्ट ले जा सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट सेगमेंट में चलते हैं। नेक्स्ट हम आपको दिखा देते हैं एयर कंडीशंस आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। ये देखिए ACs की वैरायटी है, आपको हर टाइप का AC यहाँ मिल जाएगा। ये देख सकते हैं पोर्टेबल है। ओके, उसके बाद विंडो AC मिल जाएंगे आपको। हाँ जी, और स्प्लिट AC है। ठीक है, तो इसमें भी आपको सारे ही ब्रांड्स मिलने वाले हैं। वर्लपूल आप देख सकते हैं, AC की बहुत अच्छी क्वांटिटी अवेलेबल है, बहुत अच्छी उसमें आ रहा है क्वांटिटी में, और सेल भी उतना ही मतलब अच्छी तरीके से हो रहा है। वोल्टास भी आपको मिलना है, पैनासोनिक, मतलब ब्रांड्स तो आपको सारे हैं, और ये सारे ओरिजिनल ब्रांड है। GST बिल आप प्रोवाइड करेंगे? GST बिल आपको क्वालिटी चेक करके मिलेगा। ओके, सर इस पे डिस्काउंट कितना रहेगा? डिस्काउंट की बात करें तो इस पे है ASP से अमेज़न सेलिंग प्राइस से 25% डिस्काउंट आपको मिलेगा क्वालिटी चेक करके। ओके, ये भी काफ़ी अच्छा डिस्काउंट है। नेक्स्ट सेक्शन में अब हम चलते हैं।
रेफ्रिजरेटर का स्टॉक अवेलेबल है अभी, हाँ जी। सिंगल डोर, डबल डोर, साइड बाय साइड सब आपको मिलेंगे। ओके। अमेजोन सेलिंग प्राइस है 30% डिस्काउंट पे मिलेंगे आपको, क्वालिटी चेक करके। ठीक है। आप उधर थोड़ा दिखा सकते हैं। हाँ जी, स्टॉक सारा है ये रेफ्रिजरेटर का स्टॉक है वहाँ पे। ओके। हर टाइप का रेफ्रिजरेटर आपको मिल जाएगा बहुत अच्छी क्वांटिटी में। साइजेस भी सारे ही अवेलेबल सारे साइजेस अवेलेबल मिलेंगे। हाँ जी। और इसके अलावा बात करते हैं वॉशिंग मशीन की। सारी वॉशिंग मशीन आपको मिलेंगी बहुत अच्छी क्वांटिटी में। ओके। आपकी प्रेजेंस में क्वालिटी चेक होके आपको मिलेगा। अगर बात करें डिस्काउंट की वॉशिंग मशीन पे, तो वॉशिंग मशीन पे डिस्काउंट जाता है 30 से 38% तक। ओके। और ये डिस्काउंट होता है अमेजोन सेलिंग प्राइस से। ठीक है। सेमी ऑटोमेटिक पे होता है 30% डिस्काउंट, और फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड पे मिलेगा आपको 38% डिस्काउंट, और टॉप लोड पे मिलेगा 35% डिस्काउंट। ठीक है। और ये सारा अमेजोन सेलिंग प्राइस अमेजोन सेलिंग प्राइस से डिस्काउंट कैलकुलेट होगा। ठीक है। इसके अलावा में कुछ और सेगमेंट भी हमारे पास अवेलेबल है, जैसे डिश वॉशर है, हाँ जी। उधर डिश वॉशर भी अवेलेबल है। और Okay. अपना मैट्रेसेस, इन बॉक्सेस के पीछे मैट्रेसेस का स्टॉक अवेलेबल है, तो वहाँ थोड़ा सा मैं नहीं जा पाएंगे, पॉसिबल नहीं possible ही नहीं है। है। ब्रांड न्यू सील पैक आपको मैट्रेसेस मिलेगा। Okay. वो सभी बहुत अच्छे ब्रांड में एमआरपी से 70% डिस्काउंट है। 70% डिस्काउंट। ओके। और ब्रांडेड आपको मिलने वाला है। बिल्कुल। और इसके अलावा फर्नीचर भी बहुत अच्छी क्वांटिटी में आ रहा है और बहुत अच्छा सेल हो रहा है। फर्नीचर पे भी अराउंड हमने डिस्काउंट अगर जो दिया है वो दिया है, एक फर्नीचर पे तो एक लॉट पे तो हमने दिया था ASP से 75% डिस्काउंट। ओके। अमेजोन सेलिंग प्राइस से 75% डिस्काउंट। 75 बहुत ही अच्छा डिस्काउंट है। और क्वालिटी कंडीशन सबकी बेस्ट मिलने वाली है। हाँ जी, बिल्कुल बेस्ट मिलेगी। बहुत लेटेस्ट स्टॉक आता है अपने पास, सभी Okay. ब्रांड जेन्युइन आते हैं। GST बिल आपको मिलता है। ओके गाइस, यहाँ मैं आपको स्टॉक दिखा देती हूँ। स्टॉक की कोई कमी नहीं है, काफ़ी सारा स्टॉक आपको मिलने वाला है। वॉशिंग मशीन आप देख सकते हैं, रेफ्रिजरेटर्स आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। ये सिर्फ और सिर्फ मैं आपको एक स्टॉक कवर कर रही हूँ कि कितना सारा स्टॉक है। हर ब्रांड आपको मिलने वाली है। ये देखिए, बहुत ही अच्छा स्टॉक आपको मिलने वाला है। वॉशिंग मशीन, एसीज आपको यहाँ पे एसी आ गई हैं, LED टीवीज हैं, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें आपको एक ही छत के नीचे मिल रही हैं, वो भी काफ़ी अच्छे डिस्काउंटेड प्राइस में। तो एडवाइस करूँगी कि एक बार विजिट करें, क्योंकि विजिट करेंगे तभी बेटर है, क्योंकि आप चेक कर सकते हैं, क्वालिटी चेक कर सकते हैं अपने सामने। बाकी अगर कोई इशू है तो आप घर बैठे ऑनलाइन ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल सब्सक्राइब करें और इसी तरीके से हमारे साथ बने रहें। थैंक यू सो मच। ऑनलाइन अपडेट के लिए आप इनका खुद का चैनल कासा रॉक्स भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ से आपको सारी अपडेटेड नॉलेज मिलती रहेगी।